हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रीति। मसाला किचन विद प्रीति में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आंवला की रेसिपी। आंवला आप सभी को पता है कि कितना फ़ायदेमंद होता है और ठंडी के ही दिनों में आंवला फ्रेश और ताज़ा मिलता है, तो हमें इस आंवले का भरपूर मात्रा में सेवन करना चाहिए। आंवले में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। तो चलिए आज की रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर हमने आधा किलो आंवले को अच्छी तरह से साफ़ करके ले लिया है। आप आंवले की मात्रा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर हमने मोटे वाले ग्रेटर से ही आंवले को ग्रेट करना है। देखिए, इसी तरह से आंवले को ग्रेट करके तैयार करना है। मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करने पर यह मोटे मोटे ग्रेट होते हैं। हमने यहाँ पर सभी आंवले को ग्रेट करके तैयार कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रख दिया है और 500 ग्राम से थोड़ा सा कम हमने चीनी लिया है। अब कढ़ाई में थोड़ी सी चीनी डाल देंगे और हाथ से फैला देंगे। फैलाने के बाद चीनी के ऊपर ऐसे ही आंवला फैला देंगे। इस प्रोसेस को आप 2 से 3 बार आपको करना है। इसी तरह से आंवला फैला देना है। फैलाने के बाद आंवले के ऊपर से फिर से चीनी डाल देंगे और इसके बाद फिर से आंवले को चीनी के ऊपर लगाएंगे। देखिए, इसी तरह से चीनी के ऊपर आंवले को रख देना है। इसके बाद फिर से चीनी ऊपर से डालेंगे। अभी हमने गैस को चालू नहीं किया है। अभी ये सब करने के बाद हम गैस को चालू करेंगे। अब फिर से ऊपर से चीनी डालेंगे। जो बची चीनी है, अब सारी चीनी इस पे डाल देंगे और गैस को चालू करके इसे धीमी आंच पर 2 से 3 मिनट तक ढककर पकाएंगे। 3 मिनट हो गए हैं। ढक्कन को खोलकर अब इसे चला लेंगे। देखिए, चीनी से थोड़ा सा पानी रिलीज हो गया है। अब इसे बढ़िया से चारों तरफ से चला लेंगे। इस समय फ्लेम को लो ही रखना है, हाई नहीं करना है। चलाने के बाद इसे फिर से 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे। देखिए, 3 मिनट हो गए हैं। अब आंवले और चीनी से बहुत सारा पानी रिलीज हो गया है। अब इसे फिर से चला लेंगे। अब फ्लेम को मीडियम पे कर देंगे और इसे खोल कर पकाएंगे। अब इसे ढकना नहीं है। देखिए, चीनी और आंवले अच्छी तरह से पक रहे हैं। इस तरह से आंवले का मुरब्बा बनाएंगे तो बहुत ही कम समय में आंवले का मुरब्बा बनकर तैयार होता है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब यहीं पर 100 ग्राम के लगभग हम गुड़ डाल देंगे। इस आंवले को आप सिर्फ चीनी से भी बना सकते हैं या चीनी और गुड़ दोनों डालकर बना सकते हैं। दोनों चीज़ों का यूज करने से इस आंवले के मुरब्बे में टेस्ट और कलर दोनों अच्छा आता है, इसीलिए हमने यहाँ पर चीनी और गुड़ दोनों का यूज किया है। अब यहीं पर आधा चम्मच कुटी हुई छोटी इलायची डाल देंगे। इलायची डाल देने से मुरब्बा में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। आपके पास यदि इलायची का पाउडर है तो उसे भी डाल सकते हैं। अब इसे बढ़िया से चला लेंगे। बहुत ही जल्दी यह मुरब्बा बनकर तैयार होता है। देखिए, धीरे धीरे इसकी चाशनी गाढ़ी हो रही है। अब यहीं पर हमने चुटकी भर येलो फूड कलर डाला है और इसे मिला लेंगे। यदि आपके पास कलर नहीं है तो इसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। कलर डाल देने से मुरब्बा देखने में अच्छा लगता है। अब इसे मिला लेंगे। देखिए, चाशनी धीरे धीरे गाढ़ी हो रही है। अब यहीं पर आधा चम्मच काला नमक डालेंगे। काला नमक से मुरब्बे का टेस्ट और बढ़ जाता है। यदि आप मुरब्बे को व्रत में यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सेंधा नमक का यूज करें, लेकिन व्रत में नहीं खाना है तो इसमें आप काले नमक का यूज करें। इससे मुरब्बे का स्वाद और बढ़ जाता है। अब इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। अब चाशनी बहुत ही अच्छे तरीके से गाढ़ी हो गई है। अब हमारा मुरब्बा बनकर तैयार हो गया है। अब गैस को बंद कर देंगे। अब चलिए इसे सर्व करने के प्रोसेस में। अब मुरब्बा को एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। बहुत ही टेस्टी मुरब्बा बना है
बहुत ही कम समय और बहुत ही कम मेहनत से यह मुरब्बा बनकर तैयार हुआ है। इस तरह से आप भी बनाएंगे तो बहुत ही कम समय लगेगा इस मुरब्बा को बनाने में, और बहुत ही टेस्टी होता है। और आंवला तो हर किसी को पता है कि कितना फ़ायदेमंद होता है। यह हमारे शरीर में बालों के लिए, आँखों के लिए, पेट की समस्या को दूर करता है। तो आप भी बनाइए, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल न भूलें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।